बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू लाहौर ज़ू। आज हम लाहौर चिड़ियाघर की सैर आपको करवाएंगे और अल्हम्दुलिल्लाह ये व्लॉग जो है ना मेरा ये सबसे अहम इस हवाले से भी है कि बहुत सारे लोग चिड़ियाघर की दोबारा जो तज़ीन राइश की गई है वहाँ पे नहीं आए हैं। ये एंट्री पॉइंट है उसका और यहाँ से ये जो गेट है आप पहले टिकट लेंगे, वो भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ। और टिकट के बाद आपने सीधा जो है ना वो इस गेट से एंटर होना है। आगे सिक्योरिटी चेकिंग है। ये देखें, ये टिकट घर है। यहाँ से आपने टिकट लिया और इस गेट से साथ ही आप एंटर होंगे, यानी बड़ा मुनज़्ज़म तरीके से। और ये देखें, बच्चों को संभालना आपका जो है ना ये सबसे बड़ा चैलेंज होता है। टिकट 100 रुपये की है और जो कोई नया बंदा आने वाला है या जो 5 साल का बच्चा है, 5 साल से कम है, उसकी टिकट हाफ़ है। और जो 5 साल से ऊपर है और जितने भी बाकी बालिग हैं या बड़े हैं उनकी टिकट जो है ना वो रेट 100 रुपया है। आप टिकट लेंगे और उसके बाद आप चले जाएंगे। ये मैं आपको एरिया दिखा रहा हूँ, ये सारा पार्किंग का एरिया भी है। यहाँ पे सारी पार्किंग लगती है बड़े अच्छे और पुरसकून तरीके से। आप मतलब ये वैसे भी आज संडे नहीं था, और संडे के अलावा अगर कोई दिन हो तो वो आपको पता ज़रा और ज़्यादा मतलब सुकून का बायस बनता है। ये चेकिंग वाला है, ये सारा यहाँ से आप गुजरेंगे और चेकिंग करवाने के बाद आपने आगे जाना है, ठीक है जी। ये उसके बाद ये आपको एंट्रेंस एक आप समझ लें पॉइंट है, वे है जहाँ से आपने दाखिल हो जाना है पूरा का पूरा चिड़ियाघर में। ये मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। ये देखें, इस साइड पे असल में एक मतलब छोटी सी झील टाइप है, वहाँ पे लोग जो है वो देख रहे हैं उसको, क्योंकि जब जैसे बंदा एंटर होता है तस्वीर लेने का भी बंदे को जो शौक़ होता है। अच्छा, ये जो एरिया है ना, ये जितना भी ये जहाँ पे जो आ रहे हैं ये असल में वहाँ से तो एग्ज़िट पॉइंट होता है, लेकिन यहाँ पे एंट्रेंस पॉइंट है। उस साइड पे जो है ना वो मंकीज़ हैं, बंदर वगैरह। और ये जिस साइड को जा रहे हैं यहाँ पे ये चीता है, लेकिन मैंने देखा चीता जो है ना वो सोया हुआ था उस टाइम, और मतलब कोई उसकी जो है ना बिल्कुल हरकत नहीं थी, ना मैं उसकी कोई वीडियो अच्छी तरह से कैप्चर कर सका। ये वो सारा एरिया है जहाँ पे एक साइड से जो है ना वो जब आप आते हैं, और बंदर वगैरह भी इसी साइड पे है। अब ये ऊपर जाने की भी जगह है, ये मैं आपको ज़रा दिखाता जाऊँ। ये देखिए, ये सारा एरिया है, बड़ा साफ़ सुथरा, बड़ा अच्छे तरीके से माशाल्लाह पुरसकून जगह है बच्चों के लिए। अगर ये आबशार है यहाँ पे लोग आके तस्वीर बना रहे हैं, बच्चे महफूज हो रहे हैं इससे। और इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी इसकी, और वहाँ पे कब्जे और दूसरे परिंदे जो है वो भी ये देखने कब्जे नहा रहे हैं। बड़ा खूबसूरत ये मंजर है, देखने वालों की नज़रों को जाता है माशाल्लाह। बच्चे भी मौजूद होते हैं, बड़े भी। ये ऊपर से जाके मैंने थोड़ी वीडियो बनाई थी ताकि व्यू आपको दिखा सकूँ मैं सारा का सारा। ये सबसे ऊपर जो है ना वहाँ पे तेंदुआ, ये सारा उसका एरिया है। वहाँ पे वो खैर उसका कुछ भी नहीं था, वो भी मुझे उस तरह से। ये देखें, ये है चीता सोया हुआ है आराम से। ये मैंने ऊपर से थोड़ी वीडियो जाके बनाई थी ताकि मैं आप लोगों को दिखा सकूँ। ये दोबारा उधर से उतर के मैं वापस आया हूँ। मेरा अपना दिल चाह रहा था कि मैं इसमें एक डुबकी जाऊँ और इसके पास ही बैठा रहूँ, लेकिन क्योंकि मैंने व्लॉग बनाना था पूरा, ये बनाने की चलता बनाया। ये अब यहाँ से दोबारा इस साइड से अगर आप आएँ तो ये हाथी का बना हुआ है यहाँ पे, और इधर से आप जो है मतलब 2, 3, 4 साइड से जो है ना आपको ये बिलमैनस हैं, उनकी तस्वीर जहाँ पे आप समझ लें कि मुजस्मे बनाए हुए हैं वो उन्होंने यहाँ पे लगाए हैं। ये साइड जो जा रही है आगे, ये परिंदे हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। आगे आगे आपको मैं दिखाता जाऊँगा, आप देखते जाइएगा। और जो चैनल पर नए हैं
उनसे गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए और आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ इंशाल्लाह आपके पास आती रहेंगी। ये मंकीज़ हैं, ये देखिए ये ऊपर जा रहे हैं और ये बनानी थी बड़ी अच्छे से मैंने, और इसी वजह से ये देखें एक जनाब यहाँ पे वो खा रहे हैं, इनको कुकम्बर दिया था और वहाँ पे ये अपना एंजॉय कर रहे हैं। बड़े थोड़े हैं, पहले जब एक दफ़ा मैं गया था काफ़ी तादाद में थे, और आजकल जानवर जो है ना ये है कि कम है वहाँ पे पहले की नस्बत। ये देखें ये एरिया बड़ा साफ़ सुथरा, मुझे बड़ा अच्छा लगा। बच्चों के साथ भी अगर आप जाते हैं ना तो माशाल्लाह सफाई का इंतज़ाम भी अपनी मिसाल आप है, और इसके अलावा भी सीनरी और देखने की जो ये देखें डक है, इसका मैंने बड़ी अच्छे से वीडियो बनाई करीब होकर, बड़ा मुझे मज़ा आया कि पूरा वो इंजॉय कर रहे थे अपने पानी के अंदर। साफ़ शफाफ बिल्कुल पानी है, ये आप देख सकते हैं। उसमें छोटी छोटी मछलियाँ भी हैं। ये ऑस्ट्रिच हैं और इनकी भी वीडियो मैंने बनाई। ये देखें ये दो यहाँ पे हैं और एक इनके आगे जो है ना वो थोड़ा आगे करके मैंने कोशिश पूरी की है करीब से वीडियो बनाने की। ये आगे एक जो है ना वो ज़रा ज़्यादा विजिबल है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं उसके पीछे पीछे हूँ और वो मेरे आगे आगे जा रहा है। अब मैं कोशिश करूँगा कि इसकी वीडियो बना के ये देखें माशाल्लाह कुदरत का हुस्न और अल्लाह पाक की मखलूक में से एक मखलूक ये भी, जो कि पसंदीदा देखने वालों के लिए, बच्चों के लिए। बच्चे बहुत खुश हो रहे थे देख के। ये देखें अब चूँकि मैं उसके पीछे पीछे थोड़ा कैमरा घुमा रहा हूँ और उससे शायद वो आगे आगे जो ये कछुए हैं और पानी वाले नहीं बल्कि दूसरे जो रेत वाले होते हैं, टाटाइस। ये देखें ये ऊपर से मैंने बनाई है इनकी वीडियो और अच्छी लगी मुझे। पहले मैं सामने से बना रहा था और उसमें जंगले में जो है ना वो इस तरह से विजिबल नहीं था, और ये साइड से पीछे जो है ना वो आप देखेंगे तो वहाँ पे कैंटीन भी है। ये लोग वहाँ से कुछ मूव कर रहे हैं, साइड से घूम के वहाँ से आप जाएंगे। हम अगर ये इस रास्ते से जैसे हम जा रहे हैं तो यहाँ से ये बाहर की जानिब जाएगा, और अगर आपने कुछ देखना है अभी, और ये तो एंडिंग मतलब थोड़ा सा इस साइड से मैं इस वजह से आया था कि चूँकि कुछ कछुआ वगैरह मुझे लगा कि वो इस टाइम बाहर है और इनकी वीडियो बन सकती है, तो मैं आ गया। ये देखें ये उस टाइम मैंने वीडियो बनाई थी कछुए की। इस तरह से आपस में जो है ना ये दो वहाँ पे जा रहे हैं छोटे, और ये मेल फीमेल का भी होता है कुछ इनका, और एक ये है दो यहाँ पे। लेकिन ये है कि बड़ा अपनी काफ़ी बड़ी तादाद मतलब साइज़ है इसका। ये मैंने देखा है इसको करीब से। जूम इस वजह से नहीं किया कि ज़रा उसमें फिर वीडियो जो है ना वो उस तरह से सही नज़र नहीं आता। ये देखें साइज़, ये आप भी देख सकते हैं कि काफ़ी बड़ा साइज़ है इसका। चलने में भी आप देखें किस तरह से जो है ना ये देखो वो ऊपर से कुछ लोग आ रहे हैं, वो उस साइड पे जाएंगे तो ये और परिंदे हैं, इनका मुझे नाम तो नहीं याद, ये शायद सीगल हैं। और इसके अलावा भी जो है ना इसी जगह पे और भी परिंदे हैं, लेकिन उन्होंने चूँकि ये जंगला वगैरह लगाया हुआ है और काफ़ी जो है ना रुकावटें भी इस हवाले से हैं। ज़ाहिर बात है बच्चे लोग फिर उसको ट्रीट करते हैं वैसे। ये जी ज़राफ़ा, और मुझे एक चीज़ दिल के देख के बड़ा जो है ना
दिल मेरा पसीजा कि इस बेचारे से ना सही तरह से चला नहीं जा रहा था। यानी कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा, ये थोड़ा सा लंगड़ा के चल रहा है और मैंने ये देखा कि अल्लाह पाक की कुदरत है, माशाल्लाह हमें खुशकिस्मत हैं, अल्लाह पाक ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। लेकिन ये देखें कि इतना बड़ा होने से, ये साथ ही इसके मस्जिद है। मैं ज़राफ़े की दोबारा वीडियो इंशाल्लाह आएगी अभी और मैं दिखाता हूँ आपको। ये मस्जिद है, वहाँ पे बड़ा खूबसूरत एक मंज़र है। ये भी आप सुकून से तसल्ली से नमाज अदा करें अपनी, और उसके बाद जो है ना, ये देखें, ये मस्जिद के करीब जितना एरिया ना, जानवर अगर देखने में मतलब सही मानों में आपको बताऊं तो बड़े कम हैं। मैं गया ज़रूर हूँ, मैंने सोचा कि शायद कोई नए जानवर जो है ना वो हूँ, और ऐसा कुछ नहीं था। जानवर कम हैं, वल्लाह आलम ये क्या मतलब कैसे हुआ कि अभी पहले तो बड़ी तादाद में हुआ करते थे, अब शायद कुछ मर गए हैं, कुछ का वैसे इन्होंने कम कर दिया है, या जो ख़तरनाक थे। हाँ जी, ये अब आगे हैं हिरन और दूसरे जो इस तरह के जानवर हैं, बारहसिंगा हो गया, हिरन हैं, और इसके अलावा भी दूसरे जो है ना जानवर हैं। ये देखिए, ये दो की मैंने वीडियो बनाई और माशाल्लाह बड़े खुश थे। अच्छा, ये सबसे बड़ी चीज़ मैंने देखी है इस दफ़ा कि सफाई का बड़ा आला इंतज़ाम है, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में। कोई आपको चीज़ अभी भी आप वीडियो में भी देख सकते हैं, अंदर भी मतलब कोई चीज़ आपको नज़र नहीं आएगी। ये हैं जी लाइन, और इनका जो है ना वो कि सारे के सारे आराम कर रहे हैं अपना। बड़ा शेर भी अभी आपको दिखाता हूँ मैं आगे। तो जंगले में आपको पता ही है पूरा उन्होंने रखा होता है। ये देखिए, ये है जी बड़े लाइन, ठीक है जी। इस टाइम सारा का सारा, खैर दोपहर का वक्त था, 2 से 3 बजे का टाइम, शायद उस टाइम उनके आराम का टाइम या खाना खाने के बाद जो भी है। ये एक वाइट में भी है, और यहाँ से फिर मैंने मूव किया आगे। इनके जो है ना वो इतना कोई मतलब उस तरह से पहले ज़्यादा तादाद में जैसे होते थे वो तो अब नहीं देखने में आए, लेकिन फिर भी अच्छा है। ये बच्चे काफ़ी खुश हो रहे थे। ये दोबारा से मैंने बनाई है वीडियो, बड़ा खूबसूरत अच्छा मुझे लगा। ये पेयर हैं दोनों का, मतलब मेल फीमेल है, और ये इसके साथ ही उधर एक साइड पे अगर ना मैं आपको दिखाता हूँ, ये थोड़ा सा ये, हाँ जी, ये आ गया जी टेडी बियर। और पहले ये बाहर ही निकला हुआ था, अब ज़रा मस्ती में थोड़ा वो अंदर जाके बैठ गया है। मैं थोड़ा सा लेट हो गया, और फिर आपको पता है मैं उसे कह नहीं सकता था कि भैया ने 1 मिनट ठहरना, ज़रा मैंने तस्वीर बनानी है, वो रुक जाता। अभी ये दूसरा भी आ गया बाहर, दोनों। तो खैर दूर ही से तस्वीर बनाई, वीडियो इनकी कोशिश की। जी, इसके अलावा ये भी, अब मुझे याद नहीं है कि ये बारहसिंगा है कि या कोई और जानवर है, लेकिन बस ऐसे लगा जैसे कोई गाय होती है ना, गाय का छोटा कोई जो साइज़ होता है जानवर उस तरह नस्ल का, ये वो मुझे लगा। अब मैं सही मानों में जी, अगर आपको पता हो तो आपने ज़रूर कमेंट में मुझे बता देना। मुझे इसका कोई ख़ास इल्म नहीं हुआ, बल्कि ये बारहसिंगा ही है, लेकिन इसके सींग तो 2 ही हैं, 12 तो मुझे नज़र नहीं आ रहे। इस वजह से मैं कोई दलील से या उस तरह से कोई बात नहीं कर सकता। हाँ जी, आपको जो पता हो तो आपने मेरी रहनुमाई ज़रूर करनी है। फिर मैं यहाँ से बाहर निकल आया, और तकरीबन जो है ना अभी मैं आपको दिखाऊंगा, गेंडा भी है, कुछ और भी जो है ना 2-4। हाँ जी, ये डियर हाउस है जी, हिरन है ये, ठीक है। ये वही जगह है अब बियर की।
वो अपनी मस्ती में बैठा हुआ है बस। लोग कोशिश तो कर रहे हैं कि जनाब बाहर तशरीफ़ ले आएँ ताकि कोई अच्छी सी वीडियो बन जाए, कोई फ़ोटो बन जाए, लेकिन उनका अभी बिल्कुल मूड नज़र नहीं लग आ रहा कि जो है ना वो बाहर आएंगे। जी, ये भी बारहसिंगा की तरह जो है ना गालिबन हिरन ही है, ये भी चल रहे हैं। ये देखेंगे भाग गया है। थोड़ा सा डर के कैमरे से या वैसे जानवर जो है ना वो आपको पता है करते हैं। अब आगे रह गया है गैंडा और वो मैं आपको दिखाता हूँ। वो गालिबन जी, ये है जी, ये गैंडा है और सबसे मतलब सूजी तो है नहीं है, मतलब हाथी का हथनी वो मेरे ख्याल से मर चुकी है। और ये जो है ना इसकी मैंने वीडियो बनाई थी, ये पहले उधर था और उसके बाद जो है ना वो चलते चलते तो मैंने कोशिश की पूरी के वीडियो बनाऊं ताकि आपको दिखा सकूं मैं। ये देखें, ये उसका एरिया है, बहुत बड़ा एरिया है। ये देखें यहाँ से पूरा ये एरिया है उसका और इसकी मैंने पूरी वीडियो बनाई है। बहुत शुक्रिया, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।